हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म रे हाथी को एक पवित्र जीवर मान्यता दि जाइछि। एही प्रकार वास्तुरे मध्य हाथीर मूर्ति बा फोटो रखिबा बहुत शुभ होइथाय। हिंदू मान्यता अनुसार हाथी धनर देवी लक्ष्मी दुई पार्श्वरे ठिया होई सेवा करिबार आम देखिछे। जदि आम स्वर्गर राजा इंद्रଙ୍କ कथा कहिबा ताहा ऐरावत नामर एक हाथी वाहन अछि। वास्तु अनुसार उत्तर और दक्षिण दिगरे नाली रंगर हाथी रखिबा द्वारा जीवन रे मान सम्मान और यश प्राप्त होइथाय। जदि आपण कार्य क्षेत्र रे अछंती ताहले दक्षिण दिगरे नाली रंगर हाथी रखिपारिबे। जदि व्यक्तिगत रे व्यवहार करने को चाहूचंती, व्यक्तिगत यश या प्रतिष्ठा बढ़ाइबा को चाहूचंती ताहले हाथी को आपण उत्तर दिगरे रखिबे। ताहले आपणक उद्देश्य रे आपण सफल होई पारिबे। चांदीर हाथी बहुत देखीचे। चांदीर हाथी ज्योतिष शास्त्र दृष्टि बहुत शुभ होता है। वास्तु अनुसार चांदी और हाथी दुहे ही शुभत्वर प्रतीक, नकारात्मक को नष्ट करी सकारात्मक बढ़ाई थांती। चांदीर हाथी ऑफिस और टेबुल उपरे रखिबा द्वारा रही जाइथिबा कार्य पुणी आरंभ होता है, प्रमोशन रो जोग बनी थाए। चांदीर हाथी उत्तर दिगरे रखिबा उचित। एहाकू नाली कपड़ा रे रखी जदि आपण आपनक तिजोरी रे रखंती ताहले आयर स्रोत को आपण बढ़ाई पारिबे। एही हाथी आपण पिला मानक पई मध्ये व्यवहार करि पारिबे। जदि विद्यार्थी माने क्यारियर रे बारंबार असफल हेउचंती बा बहु कष्टर सामना करूछंती, बारंबार प्रयास करले मध्ये विफल हेउचंती, टार्गेट को जदि पहुँची पारु नाहांती ताहले सेमानक स्टडी रूम रे सुंड ऊपर को थिबा एक हाथी रखी तार शुभर परिणाम आपण प्राप्त करि पारिबे।